हे गाइस ये देखो मेरा कुकू अभी कितना खुशी से ये अमरूद खा रहा है, क्योंकि आज अमरूद ख़त्म हो गया था। दोपहर के बाद ये अमरूद कुछ नहीं खाया था और शाम को ऑफिस ख़त्म होने के बाद हमारी मम्मी गए लेने, तो मेरा शुगा को अमरूद मिला तब वो खा रही है खुशी से। तब तक अनशन करके पूरा घर को सर पे उठाई हुई थी, लाओ अमरूद लाओ, लाओ अमरूद लाओ मम्मा, हम नहीं खाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्ट में गाइस।